तुम ये थाप रहे हो, भट्टे पे काम कर रहे हो, तो 2 चीजों का बहुत ध्यान रखियो। सबसे पहले दिला साफ करते रहिए, रेता मारते रहिए उसमें, सही है। और ईंट के अंदर चमक आती है रेते से, 1 नंबर लोई। देखो भाई, चपटी कर लियो पहले, चपटी, और फिर ऐसे मारो, ठीक है। ऐसे मारी और जितनी ओवर मट्टी है वो ये लाके हाथी से जो काट, फिर ठोको, फिर रेता मार थोड़ा सा, ठीक है। आप देखो तुम कितनी नानी किताब है, देखो। तो पचे काले आवरो काम माते काम तो ही क्लियर रही तू पूरो आवरो काले